और अगर आपके आसपास कोई रॉन्ग नंबर दिखाई दे तो उसे शूट करके हमें कभी सऊदी अरेबिया जाके हाथ फैला के बैठे हैं जबरदस्त पैकेज मिल गया सऊदी अरेबिया से ये रॉन्ग नंबर है ये रॉन्ग नंबर है चल देखिए कभी अमरीकों के सामने ऐसे करके बैठे पाकिस्तान आई से कर्जा लेगा ऐसे यू यूटर्न लेना चाहिए ये रॉन्ग नंबर है कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे रॉन्ग नंबर नहीं आपको और भी खुशखबरी सुनाऊंगा रॉन्ग नंबर कोई तो समझाता मेरी समझ में कुछ नहीं आता सम... पाकिस्तानी कह दो हमारे मुल्क में पता नहीं ये क्या मसला है लोगों में कि वो ओवरसीज पाकिस्तानी या ड्यूल नेशनल को ऐसे समझते हैं जैसे वो कोई मुल्क के गद्दार हैं लेकिन इनको इस तरह ट्रीट करना चाहिए ओवरसीज वो, वो जी ड्यूल नेशनल है वो ये उद्दा नहीं ले सकता और वो वो कोई आ, आ, मिनिस्टर नहीं बन सकता हर दूसरे दिन अदालत में लोग चले जाते हैं मैं अभी तक हैरान हूं कि इनको ये नहीं समझ आ रही है हमारे लोगों को जो ये इस तरह की बातें करते हैं ड्यू नेशनलिटी के ऊपर क्लियर है ये नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान के अंदर आप बैठ के पार्लियामेंट में भी आ जाएं आप वजीर बने आप मुल्क के फैसले करें और आपकी ड्यूल हो ये नहीं हो सकता पीटीए का स्टैंड बड़ा क्लियर है अगर आपके पास दूसरे मुल्क का पासपोर्ट है आप असेंबली में आपको नहीं बैठना चाहिए क्योंकि आप जब दूसरे मुल्क का पासपोर्ट लेते हैं आपको ओथ लेनी पड़ती है उस मुल्क के लिए गवर्नमेंट को एक नई गवर्नमेंट आती है उसको कभी भी इस तरह पावर में नहीं आना चाहिए उसकी पूरी तैयारी होनी चाहिए तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी तो नहीं थी लेकिन 400 अरब का चीनी का डाका डालने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी जब आप ऑफिस संभालें तो आपको पूरी तरह पता हो कि मैंने क्या एजेंडा इम्प्लीमेंट कर ए 122 अरब का एन का डाका डालने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी कई मिनिस्ट्रीज ने ज्यादा बेहतर परफॉर्म किया कई उन्हें नहीं किया और कई सीख रहे हैं कई आहिस्ता आहिस्ता उनकी परफॉर्मेंस ऊपर जा रही है क्या हर चीज जो हम बाहर से बैठ के देख रहे थे वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी जब गवर्नमेंट आई डेढ़ साल तक हमें एक्चुअल फिगर्स का ही नहीं पता चल रहा था जो ढाई साल के बाद आज बताता है कि मुझे बिजली का पता नहीं था मुझे गर्दशी कर्जों का पता नहीं था डेफिसिट का पता नहीं था हमें तो तीन महीने तो सिर्फ समझने लग गए पाकिस्तान के आवाम ने तुम्हें घर भेजने की साल अमरीका में जाकर कहा था कि दहशत गर्दी के पीछे कौन कौन है वो क्या था वो पर्चा कहां है कौन से अद, आजाद थाने में होगा वो जो भारत की सरजमीन पे जाकर उन्होंने कहा था अपने इधारों के मुतालिक वो कौन सा आजाद थाना पर्चा दर्ज करेगा और ढाका का तो मैं जिक्र नहीं करता कि उस हवाले से उन्होंने क्या बात की थी मेरी अपनी जबान लड़खड़ाती वो बात करते तो ये कैसे हो सकता है कि एक ही बात आप करें तो वफादार और हम करें तो गद्दार आप मुझे बताइए कि इदारों का क्या वकार रह जाएगा वो कौन सा इदारा है जिसपे हमें एतमाद रह जाएगा कि हां यहां से हमें इंसाफ मिलेगा